अपने गुरुदेव साबन कृपाल के चरणों च नमस्कार है, जिन्होंने कि यह सत्संग की फुलवाड़ी लाई है। असी कह दिने हैं कि असी गुरु नू बनाया है, ये सच्चाई नहीं हुंदी, सिर्फ जिन्हां दी अखां बंद हुंदियां हन ਉਹ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਿਹਾ ਉਹੀ ਗੁਰੂ ਬਣਦੇ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਖੁਦ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ। ਤਾਂ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਗੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੈ ਸਤਿਗੁਰ ਤੈ ਸਤ ਸੰਗ ਬਣਾਈ। ਜਦ ਉਹ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਦੂਰੋਂ ਨੇੜੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਚੱਕਰ ਵਿੱਚ ਪੈ ਕੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਲਈ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ 'ਚ, ਉਹ ਭਾਲਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਥਾਂ ਇਕੱਠੇ ਕਰਨ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਨਾਲ ਜੋੜਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ। ਉਹਨੂੰ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਥਾਪਦੇ ਹੁੰਦੇ ਗੇ, ਉਹ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਖੁਦ ਹੀ ਥਾਪਦਾ, ਖੁਦ ਹੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਣਾ ਕੇ ਖੁਦ ਬਣਾ ਕੇ ਖੁਦ ਹੀ ਅੱਗੇ ਮੱਥੇ ਟੇਕਣ ਲੱਗ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਗਾ, ਤੋ ਪਿਆਰਿਓ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਡੀ ਕੁਸਾਮਤ ਹੀ ਕਰਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਕਿ ਇਹ ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਨਾ ਹੋ ਜਾਣ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਪੋਲ ਨਾ ਖੋਲ ਦੇਣ, ਤਾਂ ਇਸੀਆਂ ਮਹਾਨ ਹਸਤੀਆਂ ਜੋ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਤਾਂ ਬਣੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਹਨ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਪਤ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਉਹ ਗੁਪਤ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ। ਖੋਜ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੋਜ ਜਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਦ ਵਕਤ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਵਕਤ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਜੋ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਉਹ ਉਸਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ ਲਹਿਣੇ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਵੀ ਦੇ ਉਪਾਸ਼ਕ ਸਨ, ਨਿਰੇ ਉਪਾਸ਼ਕੀ ਨਹੀਂ ਸਨ। ਜੋ ਜਥਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਉਹਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਗਰੁੱਪ ਲੀਡਰ ਸੀ। ਜਦ ਕਿਸੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਹੋਇਆ ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਸਦੇ ਤੂੰ ਚਾਲੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਤੂੰ ਦੇਵੀ ਮਾਤਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ, ਕੀ ਕਦੇ ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਮਿਲੀ? ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਮੱਥੇ ਦੇ ਭਾਗ ਸਾਥ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਉਦੋਂ ਅਸੀਂ ਵਜਾਏ ਗੁੱਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੋਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵਾਕਿਆ ਜੋ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਐਸਾ ਹੀ, ਮੈਂ ਕਿਤਨੇ ਦਫ਼ਾ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਕਦੇ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਬੇਦੀਆਂ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਆਮ ਲੋਕ ਨਾਨਕ ਤਪਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਕਿ ਤੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰੀ। ਦਿਲ 'ਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਲੰਘਣਾ ਹੈ, ਚਲੋ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੋ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਤ ਪਿੰਡ ਸੁਧ ਭੁੱਲੀ। ਜੋ ਪ੍ਰੇਮੀ ਆਤਮਾ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਦਾ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਗਾ, ਸੁੱਤਾ ਪਿਆਰ ਜਨਮਾਂ ਜਨਮਾਤਰਾਂ ਦਾ ਜਾਗ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸੱਚੀ ਆਤਮਾ ਦਾ, ਸੱਚੇ ਸ਼ਿਸ਼ ਦਾ ਗੁਰੂ ਪਾਸ ਜਾਣਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਖੁਸ਼ਕ ਬਰੂਦ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਅਗਨੀ ਦੇ ਨੇੜੇ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ।
तो प्यारे उन्होंने पूछा, किस जगह तो आया, तेरा की नाम है? वो कहिंदा जी, मेरा नाम तो लैणा है, मैं देवी दे चाले जाना हुंदा है। वो हस के कहिंदे, हाँ भाई, क्योंकि पंजाबी लैंग्वेज के अंदर लैणा जो शब्द है वो किसी तो लैण का संबोधन भी करता है। वो कहिंदा, हाँ भाई, तैं लैणा ते असी देना। साथ वालों नूं बड़े प्यार ना समझा दिता कि भी मैं जिथे आना सी मैं आ गया है, मेरी जो यात्रा सी वो इत्थों सफल हो गई है। उन्होंने तनो मनो गुरु नानक दी सेवा कीती, जो गुरु नानक ने कहा वो करते रहे। इत्थों तक कि आप दी खेती दी कमाई वो खुद सिर ते चुक के ले जाते होंगे सी। उन्हां दी हिस्ट्री दे विच आउंदा है कि एक दफा उन्हां नूं कोई घोड़े ते चढ़िया सवार मिलिया। वो कहिंदा, बाबा तू बुढ़ा है, आ जिहड़ी पोटली है ये तू मैनू फड़ा दे। वो कहिंदा, ना भाई, ये तो मैनू मसा ही मौका मिलिया है। सो इस वास्ते गुरु नानक ने जो उन्होंने नाम दान का हुक्म देन लगे वो बड़े ही परेशान होए, औखे होए, बेनती की कि महाराज जी ये पंड बड़ी भारी है, इनू तो तुसी चुक सकते हो, असी गरीब की चुक सकते हैं। उन्होंने उस छाती ना लाया। जब किसी तो गुरु ने कम लेना हुंदा है, एक गुरु और शिष्य का मामला है, एक कहन कहाउण दा नहीं हुंदा गा। तो छाती ना ला के उन्हूं लेने तो अंगत बनाता कि तू मेरे अंग दे नाल लग्या होया है, अंग चो ही पैदा है। उन्हां दे अंदर आपदे गुरु की किन्नी इज्जत सी। कहिंदे एक दिन वो खेत नूं जा रहे सी, उन्हां दी बाह गुरु तो अगे निकल गई ते उन्होंने साल भर उस बाह नूं जिंदा लाई रख्या, सजा दित्ती कि तू गुरु तो भी अगे निकलदी है। तुसी देख लो जिस सिख दे अंदर शिष्य दे अंदर इतना गुरु वास्ते श्रद्धा होवे, प्यार होवे, इन्नी इज्जत होवे, तो प्यारे वो तो देण वास्ते आया है। 25 साल साढ़े गुरु दे परमात्मा कृपाल ने होका दिता, भाई देने वाले का की कसूर है, मसला तो लैन वाले का ही है। तो मैं दसदा हुंदा है कि पूर्व की पछम की पहाड़ा दियां चोटियां की जल दियां टलवाणा हर थां वो पहुंचिया। सब दे अगे यही सवाल रख्या। मैं भी हुण कहना हुन्ना कि प्यारे उन्हें दोनों हाथों ना दात लुटाई, जैसी जैसी कहती ग्रहण शक्ति सी वैसा वैसा उसने दिता। जिन्हें दुध मंगया, पुत मंगया, मान वडियाई मंगी, वो सब कुछ ही दिता रहा। कई ऐसे भी है हुंदे है जेडे सिर्फ उहदा दीदार ही मंगते हैं। जिन्हां ने दीदार मंगया गुरु को गुरु मंग लिया, उन्होंने वो मिल गया। सो कहण दा भाव कि वो खुद ही आके संगत बनाउंदे है, आत्मा नूं इकट्ठियां करदे है। कादे वास्ते? कोई मान वडियाई वास्ते नहीं, वो सत्संग दे जरिए सानू चेतावनी दिंदे है कि जिस संसार विच तुसी आए हो तुसी एक मुसाफरां दी तरह हो, इत्थे आरजी तौर ते हो, लेकिन असी लोग मोह माया दी मिठी नींद और विषय बकारां दी मिठी नींद दे विच सुते पए हैं।
अपने करकनियों सुते हैं, दुनिया की तरफों जागते हैं। महात्मा सानू प्यार ना समझाते हैं कि जिस जगह तुसी आए हो ये थोड़े सदा रहने की जगह नहीं। बटाऊ से जो लावा ने ताके हाथ ना आवा के। गुरु अर्जन देव जी महाराज कहिंदे जो बटाऊ दे नाल जां बटाऊ घरे आके प्यार पाएगा उहदे हथ की आएगा बई सुबह नूं तां उहने चले जाणा। उह तां इक रात दा मेहमान है, एक मुसाफर है। वो चलता है, गर्मी का जोर है और रस्ते च कोई दरख्त है वो छावें बैठ जाता है। जे वो दरख्त नूं अपना घर बना ले हुण उत्थे तां उहने रहना नहीं, क्योंकि वो दे मंजिल बैठे दे भी अखां अगे है कि मैं छेती पहुंचना है। इस तरह असीं सारे मुसाफर हाँ, जिहड़े लोग असीं इन्हां घरां नूं अपने बनाउण लगे पए हैं। अज तां इह तां प्यारिओ ना इह किसे दे बणे ना बणी सकदे है। तो सहजो बाई सानू प्यार नाल कहिंदी है कि अपनी तां देह जिहड़ी है ना आपां लै के आए ना अपने साथ जाणे। तो जिन्हां रिश्तेदारां दा असीं मान करदे हैं कि मेरी बीवी है, मेरे बच्चे है, इतनी मेरी हठ हवेली है कि वह साढ़े साथ जाणगे, जां देह ने साथ नहीं जाणगा। तो इस वास्ते सहजो बाई सानू ये शब्द के अंदर हर तरह की चेतावनी दिंदे है और नाम की तरफ प्रेर के लाउंदे है। जी बैराग उपजावन का अंग सहजो बाई का सहज प्रकाश पन्ना नंबर 16। सहजो पज हरि नाम कु तजो जागत सुने अपना तो कोई है नहीं अपनी सगीना जगत को तो है त्यागो अंत। सहजो बाई कहती है मैनू मेरे गुरुदेव ने भी यही उपदेश दिता कि बेटा ये दे दुर्लभ है, ये वार वार नहीं मिलेगी। और यही जो भी संत संसार विच आए सब यही कहिंदे गए कि एक कीमती हीरा जो कीमती वक्त तुहानू मिलिया है इस दी कदर करो। की है कि साड़ी देह और वजूद दे अंदर वो सच्चा नाम है। नौ निद अमृत प्रभ का नाम देही में उसका विश्राम। गुरु अर्जन देव जी कहिंदे हो थोड़ी देह च है, लेकिन असी उस नाम नू ना तां अपने आप पा सकते हैं और ना असी उहदे नाल जुड़ सकते हैं। तो गुरु अर्जन देव जी महाराज कहिंदे तज अभमान लेहो मन मोल। तुसी अपना जाति दा होर माया दा हंकार, हुकूमत दा हंकार जे परमात्मा ने कर्मा मुताबक देती है ते उस दा हंकार ना करो। लेहो मन मोल, राम नाम हिरदे में तोल। फिर आप कहिंदे जिस बखर को लैन तू आया राम नाम संतन कर पाया। जिस वस्तु नू परमात्मा ने तेनू इंसान दे जामे विच भेजिया है वो नाम है, वो शब्द है, वो बाणी है, वो आवाज है। वो जद भी मिलेगी किसी पूर्ण संतां तो ही मिलेगा, वो ही जोड़नगे। सो इस वास्ते आप कहिंदी है कि मैनू मेरे गुरुदेव ने यही चेतावनी दिती कि प्यारी मौका है,
कबीर साहब कहते मानस जन्म दुर्लभ है होत न वारंवार ज्यों बन फल पक्के भोए गिरे बोहर न लगे डार। जिस तरह दरख्त दे नालो फल पक्के जमीन ते आ जाता है जो मर्जी कोशिश कर लो वो फिर दरख्त दे नाल नहीं लगता गा। एक बारी इंसान का जामा हाथ चो निकल जाए तो प्यारियो ये फिर वापस नहीं आता गा। बेशक अज के युग अंदर बड़े बड़े डॉक्टर है वो कहते असी गल करा सकते हैं, संत कहते मन ली कि तुसी करा सकते हो, पर किन्ना क चिर बई जे गल दे अंदर कोई कफ रड़कती है बोलन नहीं दिंदी वध तो वध उस कफ नूं अद्धे मिनट वास्ते रोक देवेगा तो बंदा गल कर लेगा, पर किन्नी क करेगा तो सास तां गिणके पाए हुए है। सूफी संत फरीद साहब कहिंदे है जित दिहाड़े धनवरी साहे ले लिखाए मलक जो कन्नी सुनी दा मूंह दिखाले आए। कहण लगे जिद्दे दे अंदर आत्मा ने प्रवेश किया उस दिन जिवें लड़की वाले हिंदुस्तान के अंदर शादी मुकर्र करते हैं तो एक दिन मुकर्र कर लेंदे है कि फलाने दिन असी वही थानू जो साडा रीति रिवाज है नकाह का है फेरिया का है या आनंद कारज का है वो असी करांगे। तो लाड़ा बगैर किसी के इंतजार कीत्या उत्थे चले जाता है। तो साड़ी आत्मा नूं कौन लैण वास्ते आउंदा है साडा कौन लाड़ा है वो धर्मराज। तो जित दिहाड़े धनवरी साहे ले लिखाए ये तो उदों लिखा गया सीगा कि इन्ने सास तां लैणे है इन्ना च रहना है। तो साहे लेखे वो जो जो लेखा लिखा गया है उदे मुताबक आ जाता है। फरीद साहब कहिंदे है दो दीवे बुलंदियां मलक बैठा आए गढ़ लीता घट लुटिया ते दीवड़े गया बजाए। कहिंदे दोनों अखां दे देखदियां देखदियां वो जमदूत आ जाता है। घरदियां नूं बोल के प्राणी दस नहीं सकदा गा कि मेरू लैन वाले आ गए है। तो एक किला गढ़ इनू लुट लेंदा है जेड़ी पूंजी स्वासा दी है। तो दीवड़े गया बजाए ये जिहड़ियां दोनों अखां है ये हरकत करनों बंद हो जांदियां हन शरीर हरकत नहीं दिंदा गा। हाँ भाई कले कल्प ना दुख कना सदा रहे मन पंग अकस परे को छोड़िए सह जो जग बेटंग। कहन लगे जे तुसी इन्हां दा दुनिया दे कुटुंब दा खुद प्यार नहीं छड़ोंगे तो एक दिन ये छड़ जाणगे। जिंदे जी असी अपना बनाने हैं आ कम कर लिए आ कर लिए करते हैं मेरे बीवी बच्चे है। कहन लगे अगर तुसी ना छड़ोंगे एक दिन ये छड़ जाणगे। जिन्ने दिन स्वास चलता है उन्ने दिन सारे मित्र है, जिन्ने दिन कमाई करते हैं उन्हां दी खूब बैल की तरह वाहुंदे है, और जदों स्वास की गतिविधि मुक जाती है ये आप ही छड़ दिंदे है। कौन नेड़े आउंदा बई सारे ही कहिंदे हुण इहनूं बिले ला दिओ बई कोई कौड़ी देण नूं तैयार नहीं जी। जैसे संड सी लोह की छिन पानी छिन आग ऐसे दुख सुख जागत के सह जो तू मत पाग। सहजो बाई कहिंदी है जिस तरह लोहे दी लोहारां दे कोले सन्नी हुंदी है
वो कदे अग च पाउंदा है, कदे पानी च पाउंदा है। इस तरह संसार दे दुख सुख है। अज दुख है, दुख दे मगर सुख लुकया है, सुख दे मगर दुख लुकया है। अज रात है, थोड़े चिर नूं दिन उगे आउंदा है, दिन पिछे रात है, रात पिछे दिन है। ते सहजो बाई कहिंदी है कि तू इन्हां तों घबरा ना, बल्कि भजन कर। बहुत प्रेमी जां दर्शना च मिलदे है, जदों आपदा रोना रोंदे है तो संत जो जाति तजर्बा है उही कहिंदे है कि सर्व रोग दा औखद नाम। वो कहिंदे वी प्यारिया तू नाम जप, वो अगों हां भी नहीं कर सकदे गे। मैं कहना हुन्ना भी चलो होर नहीं कुछ हुंदा, तुसी हां करके भी जाओगे तो तुहाडी इहदे विच बेहतरी है। चल संतां दी खुशी तां लै गए, वो अगों हजारां टिकटां होर पेश करदे है जी, बैठिया नहीं जांदा जी, मन नहीं लगता। दसो भी जे तुसी बैठदे ही नहीं तो मन किवें लगेगा। अगर कोई ये कहे कि पानी दे विच तां मैं दाखल नहीं हुंदा गा तो मैं तैरन सिख जावां, वो किस तरह सिखेगा? बाहर जमीन ते फिरदा, उन्हूं पानी दे विच दाखल होना पएगा। इस तरह जिहड़े लोग भजन पैंदे है उन्हां दी कोई शिकायत नहीं हुंदी। यही पता लगता है कि ये गुरु ते अमल करदा है। साडे एक इंस्पैक्टर सी, साडा सेवक, वो हनुमानगढ़ जिथों दी मेरा आम रस्ता हुंदा सीगा, उहदे घरवाली बीमार हो गई। दिल च ख्याल आया कि चलो जांदे मिल जाइए। वो अच्छा अपना अभ्यास करदी सी तो जद मैं उहदे पास गया, ग्लूकोश की बोतल लगी हुई सी, सब तो पहला उन्हें मेरी चिंता, कहिंदी बाबा जी ये मेरा अपना ही कर्म है, देखियो किते तुसी उठा लो, इन्हूं भुगत लैण दिओ। जिहड़े कमाई करदे है वो समझदे है कि बिन किया लागे नहीं किया ना बिरथा जाए। वो प्यारे हो गुरु मनासब तां मदद करदा है, इहदे विच कोई शक नहीं गा, कहो या ना कहो, पर कर्म फिर भी सानू जिहड़ा कर लिया है, यह दुनिया कर्म भूमि है, हर एक कर्म का लेखा जोखा देने वास्ते आता है। सो इस वास्ते आप कहती है कि संसार के दुख सुख तो वह लोहार की सन्नी की तरह ही है जी। अचरज जीवन जागत में मरे बो साचो जान, सहजो अवसर जात है हर सुना पहचान। सानू पता है कि कुछ उम्र तो बचपने च लंघ जाती है जब होश ही नहीं हुंदी गी, कुछ साल साढ़े पढ़ाई च लंघ जाते हैं, फिर जवान हुन्ने हैं, जवानी का नशा आ जाता है, आखिर बुढ़ेपा आ जाता है। बुढ़ेपे च चिंता घेर लेंदियां हन, शरीर विच दर्दां रहन लग जांदियां हन, हर बीमारी आके घेर लेंदी है। महात्मा दसदे है बुढ़ी उम्र वड्डी उम्र निरी बीमारी हुण की बने दवाई दा, उदों भाई की बनेगा। तो सहजो बाई कहिंदी है तेरी उम्र तवीदगी है, अवसर हाथ चो निकलिया जांदा है, तो हुण तां इधर ख्याल कर। गुरु नानक कहिंदे बाल जवानी अर बुरधपन तीन अवस्था जान, इनमें कोई संगी नहीं नानक कहो वख्यान। गुरु नानक कहिंदे मैं तुहानूं सच दसदा हां, जिवें बाल उम्र लंघ गई है,
जवानी भी बीत जानी है, सदा नहीं रहनी, एदा की मान करते हो। तीन अवस्था हैं, बढ़ेपा है ना, यही रवे। तो फरीद साहब कहते हैं, काली जिन्ना ना रावया तौली रावे कोई, कर साई सो पिर हड़ियो तेरा रंग नवेला होई। अगर काले वाला नाल पहली उम्र दे विच परमात्मा नू याद नहीं किया तो बुढ़ापे वेले याद कर लै, वो बख्शिंद होंगे है। मैं दस दाना संत गरीब नवाज होंगे है, वो कहते चल जद इन्हें याद कर लिया वो उसने मंजूर करते हैं। जब जब चोट पड़ी दुखण की, स्वामी जी कहते तब डर डर कर भजन की आ रही, देखो दया मेहर सतगुरु की, उसी भजन को मान लिया रही जी। जग से या जग में पगा, जग संग दीने प्राण, राम तजे जग सूरचे, सहजो निसचे हान। झूठा नाता जगते का, झूठा है करबास, यह तन झूठा देख कर, सहजो पई उदास। सहजो बाई बड़े प्यार ना कहती है कि मैनू गुरु के चरणों के विच बैठ के जो सोझी आई वो यही है कि संसार जड़ा है झूठा। झूठे का मतलब जी दे पैर ना हो, जड़ी थिर ना चीज हो, सदा ना रहने वाली हो। तो जो ये नाते है दुनिया के बनाए हुए इस रचना के मालिक ने कि मासी है, ये भूआ है, ये पिता है, ये माता है, ये भैन भरा हैं, ये भी झूठे हैं। इन्हों का तलक भी साड़ी देह नाल ही है। वो कहन लगी ये तन भी झूठा है जिदे विच असी बैठे हैं। इस वास्ते मैनू गुरु के चरणों विच बैठ के ये समझ आई, और इस वास्ते उदासी है कि ये जीव एवें फसे बैठे है, मेरा मेरा करन लगे पे है। गुरु नानक कहिंदे आ कपड़ रूप सुहामणा, छड़ दुनिया अंदर जामणा। जो भी असी पिशाकां कठियां करके रखते हैं वह भी छड़ जानियां हन, जिस जोबन का असी हंकार करते हैं ये भी छड़ जाना है। कपड़ रूप सुहावना, छड़ दुनिया अंदर जामना, मंदा चंगा अपना आपे ही कीता पावना, हुक्म किए मन भाम दे रा पीड़ा अगे जामना, नंगा दोजक चालिया ते दिसे खड़ा डरामना, कर औगण पछो तामना। गुरु नानक साहब कहिंदे जब इत्थों नंगा ही संसार विच आउंदा है, नंगा ही चलिया जांदा है, उदों पछतावा करदा है कि परमात्मा जे फेर मौका देवे तो मैं जरूर भजन करूँगा। तो प्यारे हो, जे कोई मुरजम कतल करके फेर जाके ये कहे जी मैनू माफ़ी दे दो, जो जज है, जो मुनसिब है, वह फैसला करने वाला, वो यही कहता भी इस दफा का तू भुगत लै, फिर ना करी, भला मानस इंसान बन के गांव में जाके जिंदगी जी। सो इस वास्ते आप प्यार ना कहते हैं कि मैनू जय तन झूठा देकर इस वास्ते उदासी है कि तन भी साडा साथ नहीं दिंदा गा जी। जब लग चावल तान में, तब लग उपजे आए, जग छिल के कू तज निकस, मुक्त रूप हवे जाए। सहजो बाई बड़ी ही मिसाल दिंदी है, संतान कुदरत ही नॉलेज हुंदा है, कुदरत दियां जो बनाईयां होईयां सुते चीज़ां हुंदियां हन उन्हां दियां मसालां या उन्हां दा नॉलेज उन्हां नूं कुदरत ही हुंदा है। आप
चौलां दी उन्हां धाइयां दी मिसाल दे के कहिंदे है कि जिन्ना चिकर उस दे अंदर वो गिरी है उन्ना चिकर वो जिस खेत आपां बीजदे हां वह उगदा है। और जब वह गिरी खत्म हो जाती है तो छिलका जिहड़ा है वह जिथे मर्जी तुसी जाके ला दिओ वह उगेगा नहीं, छिलके च ताकत नहीं। तो कहन लगे ये जिहड़े रिश्तेदार भैन भरा है जिन्ने दिन साडे अंदर सुआस है उन्ने दिन साडे नाल प्यार करते हैं, तो वह कहिंदी तू छिलका समझ के इन्हां दे नाल प्यार पिछे हटा ला। तो उस छिलके नाल साडा प्यार है, जो नाम की गिरी साढ़े अंदर परमात्मा ने रखी है उहदे नाल असीं प्यार नहीं करते, देहां नाल प्यार है जी। कुटुंब संगा तो बीच में आद अंत न होए, बीच मिले बीच ही गए सहजो संग ना कोए, सहजो स्वार्थ सब लगे दारा सुत ओबीर, जीवत जो ते बैल ज्यो मुए चढ़ावे। सहजो बाई कहती है ये अज तक जे किसी के साथ जाते होंगे साढ़े वड वडेर के कुटुंब जायदात या महल माड़िया तो साढ़े हिस्से च ना आते, वह पहले ही ले जाते। जे वो नहीं ले लगाए वो भी इतने छड गए है असी कि आस लाई बैठे हैं। तो पहला भी दसिया कि ये जींदे नूं तां बैल की तरह जोतते हैं, जब मर जाता है फिर जे कोई उसनूं सीर नहीं वंडदे है वह आपदे मतबल की खातर। जो कोई चढ़ावा चढ़ते हैं बहुत सारे समाजों के अंदर लोग जिन्ना चिकर तो बजुर्ग जिउंदा है उन्ना चिकर उहदी कोई सेवा नहीं करता, उहनूं कोई पानी नहीं फड़ाउंदा गा। जिसनों कबीर साहब ने कहा जीवत पितर ना माने कोई मुए सराध कराही, पितरे भी बपरे कौ कौ खावे कौआ कूकर खाही। फिर उन्होंने नाँ का असी अन्नपाणी पौने हैं कोठिया से भी सिट दिने हैं, फिर वो कां कुत्ते खाते हैं। साढ़े राजस्थान के अंदर आम जब कोई मर जाए बुढ़ा तो उन्हें भूमिया बना दे है। मेरा पाठी हुंदा सी प्रेमी जेठा राम, उहदा पिता नूं तीन चार पिंड भूमिया बनाई बैठे सी मनदे सन। जब उन्हां नूं परिवार नूं नाम मिलिया सब तो पहला तो उहदी माता ने वह थान चुक के बाहर सड़ता। तो परिवार वाले मननों हट गए, पहला तो उस पिंड दे लोकां नूं परेशानी हुई, वो उस बजुर्ग माता कोले आए कि तू की कीता कि चौधरी दी तां भूमिया सीगा तू उसका जिहड़ा थान सी उह बाहर सुट दिता। वो कहिंदी 30 साल हो गए मैनू उहने आके कदे नहीं पुछिया भी तैनू कोई कपड़ा चाहीदा है, तैनू कोई दुख तां नहीं, तैनू कोई परेशानी तां नहीं। वो कहिंदी मैनू उसने कदे नहीं पुछिया आके, वो भी मैं उन्हां दे पुछा दिंदा सीगा जिन्हों असी आम तौर से चेले कह दिंदे हैं। उहदे कोले जाने ते वो कहिंदा है कि भूमिया खड़ा है ये आ मंगदा है। तो जदों मैनू मिलदा ही नहीं, मेरा कुछ सवारदा ही नहीं, तो अगे मैनू नहीं पता सी। फिर उन्हें कहा कि मेरे कोई गुरुदेव की निंदा ना करे। वो कहिंदे मैनू संतां ने नहीं कहा
भी तुसी उथान उठा दियो। मैनू ज्ञान मेरे अंदरों ही गुरु की दया नाल होया कि सारा टौंग है, जो मर गया वो बोलता नहीं, चाहे तुसी उत्थे रोई जाओ चाहे पिटी जाओ, जो मर्जी फुल चढ़ाई जाओ पतासे चढ़ाई जाओ। कबीर साहब कहते हैं, जे मृत को चंदन चढ़ाई उससे कब क्या फल पाई, जे उसको बिष्टा में रड़ाई तो मृतक का क्या कट जाए, उदा ना को कट रहा है ना प्यारे वादा है। मैनू जाटा की एक बरात दे विच कोई तीन चार मील जाना पिया तो वह पौमिए की जगह छड़ी हुई, हुण उत्थे कोई बैठे ना, सानू पता है कि बरात दे विच इकट्ठ हुंदा है जेड़ा भी आवे वह सीट ते बैठे। अजकल दे जेड़े पढ़े लिखे मुंडे है ये बुढ़िया दे अंधविश्वास नू घट ही मनते हैं, वह जगह नू बैठ के वह बैठ जाण, वह जेड़ा बुढ़ा सीगा वह फिर उठा दे कि तू भौमिए की जगह च बैठा है, वह लड़के कई तो उठ खड़न कई अगो जिदन लग जाण कि भौमिया उठाएगा तो फिर उठ खड़ांगे। तो कहण दा भाव कि असी ऐसे मन बुद्धि दे ही देवी देवते बना लैने हैं। महाराज सावण सिंह आपदे नानकियां दी एक कहानी सुणाउंदे हुंदे सीगे, एक जट दे खेत अंदर देवी माता दा स्थान सीगा, उहदा खेत बड़ा छोटा सीगा, लोकां ने महीने तो या हफ्ते तो जाना जो दिन मुकर्र सीगा उहदी पैड़ी नूं उजाड़ देना मिध देना, उहदा बड़ा नुकसान होया करे। उसने एक दिन एक मिस्त्री नाल सलाह कीती कि भी मेरी फसल सारी खराब हो जाती है, मैं गरीब आदमी हैं, कोई मेरी मदद कर। वो आदा हाँ, उत्थे एक पिंड सी, पिंड दे विच छप्पड़ सी जोड़ा जिन्हों शहीदां वाला जोड़ा कहिंदे सी, उन्होंने रात नूं वो जवाने दे विच दो बैलां वाली गड्डी हुंदी सी जिस ते लड़की नूं ब्याह के ले जांदे सीगे, क्योंकि उन्हां दिनां च कारां बसां नहीं सन। तो उन्होंने रात नूं वो जगह नूं अखाड़ के जो इटां दी बनी हुई सी चुक के वह शहीदां वाली छप्पड़ विच रखिया है। तो तड़के जट बैठा जेड़ा आवे उसनूं कहे बई रात देखिया तमाशा नज़ारा देखिया, हुण जे कोई नज़ारा उत्थे होया होवे तां लोक कहण भी देखिया। वो कहिंदे भी ना कि रात तां बड़ी अस्तबाजी चलदी सी, बड़े ढोल ढमका वजदा सी, फुल बरस रहे सी, बड़े छिड़का हुए सारे पिंड च, सानू नहीं पता लग्या। कहिंदे ना, इतने नू मिस्त्री आया जिन्हें उहदे नाल मिलके सारा कारोबार किया सी। वो हुण करके तो आया ही सी, वो कहिंदा लै कोई रात भी सौण वाली सी, वेखो कि वह जिहड़ी देवी माता सी उहने चीकां तो बहुत मारियां, रोई चढ़ाई भी बढ़िया, क्योंकि जब लड़की नूं ले जांदे आ विआह के, बहुत लड़कियां दे बहुत समाजां विच रवाज है कि लड़की रोंदी है, कहिंदे उहने रोया रोई बड़ी चीकां बड़ियां मारियां, पर जिहड़े शहीद सन उन्होंने एक नहीं सुनी, वह उसनूं लै गए विआह के। हुण लोकां ने उत्थे जाके देखिया उत्थे दो बैली दियां गड्डी दियां लीहां भी सन, उत्थों आए शहीदां वाले विच भी सी। तो महाराज सावण सिंह ये कहानी सुना के बड़े हसदे हुंदे खुश भी हुंदे कि जट ने आपदी जुगती ने पैरी बचा ली है, तो लोग अंधविश्वास नूं मन के खुश रहिंदे है, वह उत्थे जाण लग पे शहीद वाले छप्पड़ च। हाँ भाई, कोई किसी के संग ना रोग मारन दुख बंद, इतने पर अपनों कहे सह जो ये नारे अंद। सो प्यारे हो, असी अखां नाल देखते हैं कोई किसी के नाल नहीं मरदा, कहिंदे तां सारे ही है कि साडा साडा है,
रोने है थोड़ा बहुत चिर, तो आखिर उन्हें भुल भी जाने हैं, आपो अपने कारोबार च लग जाने हैं, और सारा कुछ देख के फिर भी असी इहदे जी समझ नहीं रहे होंगे। मैं दसदा हुंदा एक संतां दा सेवक सी लड़का, और वो जाया करे दर्शन करया करे, दर्शन करे बगैर खाना ना खाया करे। जब उसकी शादी हुई उन्हें कम करता आना, तो संत पूछन लगे, प्यारिया तू पहला तो खाना नहीं खाता सा दर्शना बगैर, हुण तेरे अंदर इन्नी सुस्ती क्यों आई? वो आता जी मैं की दसा, पत्नी मेरी खाना नहीं खाती जिन्ना चिकर मैं घरे ना जावा। वो कहिंदा अच्छा थोड़ा बड़ा प्यार है, पर यह है असी तेनू वो प्यार दी परखण दी जुगती दसदे हैं, तू जा घरे जाके चुप करके पै जी, आ तेनू असी एक अमृत पिला दिने हैं, कुछ चिर तू बेहोश जा ही रहेगा, और कोई ऐसी चीज उहदे विच पाई संतां ने अपनी दया दी जिहदे नाल जाके वह पै गया मंजे ते। घरवाली ने परिवार विच दस्या कि पता नहीं संतां कोलों आया है, कोई रस्ते च की हो गया इसनूं, या कोई सर्प कट गया, या कोई होर जहरीली चीज खा गया। वो सारा कुछ सुनता तो सी लेकिन हिलदा नहीं सीगा। अखीर जिथे साडा भरोसा हुंदा वो संतां कोले गए कि बाबा जी थोड़े कोलो गया सी, पता नहीं उसनूं की होया है। वो कहिंदे कोई नहीं बेटा, मैं चलदा हाँ, मैं मंत्र जानदा है, मैं वो मंत्र पढ़ूंगा, वो ठीक हो जाएगा। संत गए, उन्होंने पानी मंगाया, तो संता ने थोड़ा बहुता मुंह हिलाया, कहन लगे लो भाई ये पानी नू पी लो, लेकिन ये शर्त इस पानी च है जेड़ा पिएगा वो मर जाएगा। हुण पानी नू ना तो मां तैयार, ना पिता, ना भैन, ना भरा, हुण पत्नी नाल प्यार सी। अखीर सारे ने कहा कि तुहाडा बड़ा प्यार सीगा, मुहब्बत सी, तू खाना नहीं खांदी सौ दे बगैर, तू पी लै। उन्हें भी जवाब देता कि मैं क्यों मरा, हुणे तां मरे ही है। सो प्यारिओ, ये सिर्फ चार दिन का रोना धोना हुंदा है, कोई किसी के नाल मरन नूं तैयार नहीं गा। महाराज सावण सिंह कहानी सुनाते होंगे सीगे, एक बुढ़ी दी लड़की बीमार सी, वो रोज जमराजे नूं बेनतियां करे कि मैं बथेरा खा पू लिया है, तू इस लड़की नूं ठीक ठाक कर दे, तू मैनू ले जा। एक दिन बाहरों कोई बैल आया या गऊ आई, वह इधर उधर फिरी, घर नूं खाण नूं कुछ ना मिलिया, एक देग पई सी, देग च मूँह पाया उसने तो उहदे मूँह च फस गई। वह छोटी सी, बाहर पीड़ा सी उसका, तंग सी, तो अगला पासा उहदा काला सी, जिहड़े हेठला पासा उह अगे आ गया। हुण गऊ दा पिछा तां मूँह दी पछाण हुंदी आ, बंदा होवे चाहे डंगर होवे। तो बुढ़ी रोज जम नूं तां याद करदी सी भी मैनू लै जा। उन्हें सोचा भी जाम आ गया मैनू लैण वास्ते, वो बड़ी काली बोली है कि देखो जी वो जिहड़ी बीमार हो तां अगे पई है, मैं तां बुढ़ी हाँ। सो असीं बाहरों तां गल्लां करदे हैं, रोने हैं, उदों मूँह जवानियां दे नाल ये भी कहने हैं कि सानू इहदे थां रब्बा लै जांदा, पर प्यारे जाण वास्ते बुढ़ी वांगू कोई तैयार नहीं गा, जीवन हर एक नूं प्यारा है जी। दर्द बटाए सके नहीं, मुए न चाले साथ, सहजो क्यों कर आपने
सब नाते बर्बाद। सहजो बाई कहिंदी कि तुसी बड़ा असले नू सोच के देख लो, कोई किसी का दर्द नहीं बढ़ा सकता गा। किसी नू बुखार चढ़िया होवे वो वध तो वध उन्हू पानी फड़ा सकता है, या थोड़ा बहुत जवानी कहेगा कि भी माड़ा होया तू दवाई खा, तारस तो बनाउंदा है। लेकिन जे उन्हू कहिए कि मेरे था मंजी ते पै भरावा चल बुखार, कौन तैयार है? वो कहिंदे जो कोई किसी का दर्द बनाने वास्ते भी तैयार नहीं। दर्द तो ही मरीज तकड़ा होएगा ना, जे ओदी बीमारी नू असी चुक सकते हुई है तो मुहे ना चले साह। सहजो बाई कहिंदी कौन मरिया दे साह जांदा है, जिन्ना चिर देह है सारे नाते सानू सच दी देह है, जब देह खत्म हो गई तो नाते नाल दी नाल ही खत्म हो जाते हैं जी। मर बिछड़े जो कुटुंब सू बार न देखे आए, महल दरवसन तान को सहजो पचे बलाए। जेड़े महल माड़ियां रहन वास्ते बनाए हुंदे है उन्होंने मुड़ के देखने का मौका तक नहीं मिलता गा। फरीद साहब चेतावनी देंदे है, गौर नुमाणी सड करे निगरिया कर आओ, सर पर मैथो चलना मरनो क्यों डराओ। कब्र आवाज मार दी है, वो बेकरिया बंदिया तेरा करता मैं है, तू मैथो क्यों डरदा है? आखिर तू पहला भी मिट्टी सी फिर भी मिट्टी है, तू ते मैं कठिया ही रहना है। सो कौन प्यारे पिछों आके महल माड़िया किलिया नू देखदा है जी। मार बिछड़न यो होए गो ज्यो तरवर सुपात, सहजो काया प्राण यो मुख से तीज्यो बात। जिस तरह दरख्त ना पत है वो चढ़ जाता है छे महीने तो, असी कहने पत चढ़ रुत आ गई, कोई दरख्त नू तकलीफ नहीं हुंदी गी, फिर वो डाली ना वो पत्ता तो लगता नहीं गा। एक बारी जीवन हाथ चो जाता है फिर ये हाथ विच नहीं आता गा। सहजो जीवत सब सगे मुए निकट न जाए, रोवे स्वार्थ आपने सुपने देख डराए। जिन्ना चिर बंदा कम करता है सहजो बाई कहिंदी सारे मेरा मेरा कहिंदे है, जब श्वास खत्म हुंदे है कोई नेड़े नहीं जांदा गा। जे सुपने च भी कितो वखाली दे जावे प्राणी तो असी जाके चेलिया तो पुछदे हैं, ताके तवीत करा के लियाने हैं कि सानू जी हुण ओह दीदा है। बहुत सारे दर्शनां नू आए भी कहिंदे है कि जी ओह सानू दिसदा है। मैं कहना कोई नहीं, वो इन्ना चिर तुहाडे घर विच रहा है, जे हुण दिस गया तां की फर्क पैंदा है जी। सहजो तन मांगे कुटुंब गड़ा तरा बताए, जो कुछ है सो दे हमें फिर पाचे मर जाए। हुण ओह तां गिरगिट दी तरह रंग बटाउंदा है, मौत दुखी कर दी है, अगे कोई रस्ता नहीं दीदा गा कि मैं किदे कोले जावा। ज्योंदे ने परवाह नहीं की, किसे महात्मा तो जाके रस्ता नहीं लिया, नाम ना जुड़िया नहीं, नाम कनियो बेपरवाह रहा, शब्द कनियो बेपरवाह रहा। तो कहन लगे ओ
अगे कोई रस्ता नहीं दीदा गा। तो फिर की हुंदा है, गिरगिट की तरह बंदा कदे काला हुंदा है, कदे पीला हुंदा है, कदे नबजा खड़दियां हन, कदे पैरां दियां, कदे हत्थां दियां, बड़ी जान नूं बनी हुंदी है। तो घर वाले जिहड़े है, बच्चे है, बीवी है, सारे हलूण के पुछदे है भी किते तरिया तराया तां दस। तो पिछों मर्जी पहलां सानूं दस दे, क्यों भाई हुण कित्थे दसे होई ते जान नूं बनी है। तो कन्या दा तां गुजारा भी बेचारे जिउंदा दा मसा ही हुंदा है, फिर भी घरदिआं नूं शक हुंदा है कि बुढ़े दे कोल जरूर होना कुछ ना कुछ। कबीर साहब ने कहा, कौडी कौडी जोड़ के जोड़िया लख करोड़, मर्दी वरिया रे नरा ले लंगोटी तोड़, जेब की जे सब फरोड़ लेंदे है जी। मुख देखे टापे पजे तड़ दे तोड़े नेह, सहजो पत सुत निज ही तू जार करेंगे खेह। सहजो भाई सुनिया सुनाइया गल्ला नहीं कर दी, ये असी लोग भी देखते हैं, पर असी सोचते हैं कि मौत होरां नूं है, साढ़े वास्ते तो शायद शराबा कबाबा ऐशो इशरती है। नहीं, साढ़े रवाज है कि बई जांदी वार दा मूँह देख लो। हुण जे कोई पुत या औरत या माता पिता नहीं देखते दे, तद भी लोग चर्चा करते हैं कि इन्हें देखिया नहीं। जे वो देखता तो उस चेहरे चो डर आता है, वह छह दिन मूँह तो पला पा आता है। और सारा कुछ असी देखते हैं, पर जदों चेतन का वक्त सी, नाम की कमाई का वक्त सीगा, वह हाथ चो खो दिता। पहली तो यह गल है, साडा भुलड़ मन सानू ये मौका ही नहीं दिता कि साड़ी देह विच कोई कीमती चीज है, वो नाम है, आत्मा है। सानू आपदी आत्मा के कल्याण वास्ते सोचना चाहिए है। तो आत्मा की कल्याण नाम ना होंदी है, नाम सानू संतां कोलों मिलता है जी। काढ़ काढ़ बेगी कहे पीतर बाहर लोए, जीव छूटे सहजो भाई। प्यार नाल सानू इस दे विच चेतावनी दित्ती। संतां दी चेतावनी दा मतलब सहजो भाई दा की है कि साढ़े भुलड़ मन नूं ठोकर लगे, असी नाम दी कमाई करिए, शब्द दी कमाई करिए। गुरु नानक ने भी कहा, जागो जागो सुत्यो चलिया बनजारा, क्यों सुते पए हो, तुसी जागो उठो नाम दी कमाई करो। सो सब संतां ने आके संसार विच यही होका दिता कि इंसान का जामा कीमती है। कीमती इनू इस वास्ते कहा कि जो कम असी पशु पंछियों की देह विच नहीं कर सकते गे, वो नाम की कमाई है, शब्द की कमाई है। सो परमात्मा ने वो साड़ी देह विच रख्या होया है, लेकिन अपने आप असी उन्हूं ना तो जपना, ना तपना, ना पूजा, ना पाठ ना पा सकते हैं। उन्हूं सिर्फ संत द्वारे जाए, पलटू साहब ने कहा, तो नाम का कर्तव्य पावै। तो नाम ना जद भी इनू मिलता है, जद किते भुलिया पटकया है, संतां दे पास जांदा है, तो संत इनू कोई ज्यादा पढ़िया लिखिया समझ के या सियाणा समझ के या धनी समझ के, क्योंकि प्यारे हो राती सहजो भाई ने कहा सी, साध ओही है जिहदी नज़र विच कंगाल और राजा इको जी है, मियां बीबी इको जी है। सो इस वास्ते आप कहन लगे कि वो दया इस वास्ते करदे है, जिस तरह एक हकीर जानवर वो द्वारे द्वारे भटकदा फिरदा है, कई थानू
देखे होंगे शाहूकार शहरां विच या साडे पिंडां विच भी बहुत आदमी हन जेड़े कुत्तियां नूं रोटियां पाउंदे हन। उन्हां दा मकसद यही हुंदा है कि इह भी झोली बारे फकीर है, इह कोई कमाई नहीं कर सकदे, जिस घरे जांदे है उत्थे डंडे पैंदे है। उन्हां ते उह दया करके तरस करके उन्हां नूं खाणा पाउंदे फिरदे हुंदे है। इसे तरह संत भी दया दे पुंज हुंदे है, ਇਹ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਜਨਮਾਂ ਜਨਮਾਂਤਰਾਂ ਦਾ ਗਿਆਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਇੱਕ ਸਚਿਆਈ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜੀਵ ਕਿੰਨੇ ਜਾਮੇ ਫਿਰ ਕੇ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਉਹ ਨਾਮ ਦਾ ਟੁੱਕਰ, ਨਾਮ ਦਾ ਪਾਣੀ ਔਰ ਨਾਮ ਦਾ ਭੋਜਨ ਸਾਨੂੰ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਵਿਚਾਰਾ ਦੁਆਰੇ ਦੁਆਰੇ ਫਿਰਦਾ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਦੁਆਰਾਂ 'ਤੇ ਫੇਰ ਫਿਰੇਗਾ। तो कबीर साहब कहते हैं कि जब उत्थे उस द्वारे ते जांदा है इनू फिर ही जिंदगी दा पानी जिंदगी दी रोटी मिलती है। वो सच्चे नाम ना जोड़ देंदे, शब्द ना जोड़ देंदे है। सो सहजो बाई दा चेतावनी देण दा मकसद या भाव इतना ही है कि तुसी नाम दी कमाई करो, अपनी आत्मा दी कल्याण वास्ते तुसी सोचो और करो। ये नहीं सहजो बाई दा भाव कि तुसी इन्हां नूं छड के जंगलां पहाड़ां च चले जाओ या अपनियां जिम्मेवारियां तो दूर चले जाओ। कहिंदे नहीं, घर विच रहिंदिया होया सूरमा कौन है जिहनूं हर एक चीज़ प्राप्त होवे फिर वह परमात्मा की भगती करे, विशे बकारां करियो मूँह नूं मोड़े। तो बाल बच्चे भी परमात्मा ने जे दिते है साढ़े कर्मा मुताबक, नेक स्त्री है, नेक बच्चे है, फिर सानू ये नहीं करना चाहिए। सहजो बाई कहती या गुरु नानक कहता है सब कुछ अपना एक राम पराया। इन्हां नूं असीं कहने साढ़े है, कदे ये भी कह के साडा परमात्मा है या साडा गुरुदेव है। जेड़े कहते हैं वो बड़े भागा वाले है। गुरु रामदास की राती मिसाल दिती सी कि उन्होंने कहा मात पिता सुत इस्त्री सबहूं ते प्यारा। जद गुरु का प्यार दिल अंदर माँ नालों जादे, पुत नालों जादे, इस्त्री नालों जादे उत्पन्न हो जाता है, उदो समझ ले सिख भी मेरा कुछ बन चलिया हुण। सो इस वास्ते सहजो बाई दा समझाउण दा भाव ये नहीं कि पुत्रां धीआं नूं छड जाओ, अपना रोजी रोटी कमाउणा छड जाओ। कहिंदे तुसीं रोजी रोटी भी कमाओ, बाल बच्चों की जो जिम्मेवारी मिली है वह भी तुसीं निभाओ, लेकिन इन्हां विच रहिंदे होए इन्हां दे मोह च ना फसो। सियाणा उही आदमी है जो आखर ते नज़र रखता है। सो सानू भी चाहीदा है जो टाइम परमात्मा ने दिता है, जिस तरह साडे गुरुदेव ने सानू खुले दिल नाल नाम की दात बख्शी है, साडे ते जिम्मेवारी आउंदी है। सत्संगी ते उही जिम्मेवारी सिटी जाती है जिहड़ी वह कर सकता है, वह अभ्यास है। तो साडे गुरुदेव सदा ही सत्संगा चेतावनी देंदे गए कि 100 कम छड के सत्संग अंदर जाओ, 1000 कम छड के भी अभ्यास विच बैठ जाओ, उन्ना चिकर तुसी तन नूं खुराक ना दिओ जिन्ना चिकर तुसी आत्मा नूं खुराक ना दे लो। तन दी खुराक अन्न है, असी कहने अन्न च प्राण है, जे खादा ना तो कमजोरी आ जाएगी। आत्म दा सानू ज्ञान नहीं, ये भी जन्मा जन्मात्रा तो भुखी है, कमजोर होई बैठी है। तो इहदी खुराक शब्द नाम की कमाई है। सो जो सानू चेतावनी दिन रात दिंदे रहे है साडा फर्ज बनता है कि भजन सिमरन करके अपने जीवन नू पवित्र बनाइए। काड काड बेगी कहे भीतर बाहर लोए, जीव छूटे सहजो कहे का सगाना कोई।